ये मेरे पास एक एम्पलीफायर है जो कि यहाँ पर ये गाड़ी का है। वैसे गाड़ी का आप नहीं कह सकते हैं, लेकिन फिर भी ये गाड़ी का हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो है कि बहुत सारे लोग इसको एसी का वायर ना समझ लें और डायरेक्ट इसको जो है कि 220 इनपुट इसको ना यहाँ पे करा दें। इसके कारण से हम इसको गाड़ी का बता रहे हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जो है कि इसका दिक्कत क्या है, इसका ख़राबी क्या है, वो चीज़ सबसे पहले आपको बता दें। तो इसका दिक्कत यह है कि ये साउंड जो है कि नहीं दे रहा है, यानी आउटपुट में इसका साउंड कुछ भी नहीं हो रहा है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या यहाँ पर करते हैं कि ये एम्पलीफायर का वीडियो देख के या कोई भी देख के वीडियो को जो है कि समझते नहीं है, वीडियो को मतलब समझना नहीं चाहते हैं, पता नहीं क्यों क्लिक करते हैं और उसके बाद जो है कि बैक चले जाते हैं। तो आपको यहाँ पर थोड़ा देर यहाँ पर वक्त देना पड़ेगा, थोड़ा समझना पड़ेगा, तभी यहाँ पर जो है कि आप कुछ समझ पाइएगा, कुछ यहाँ पर सीख पाइएगा। नहीं तो आप अगर बैक चले जाते हैं तो यहाँ पर आप कुछ भी नहीं सीख पाइएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा वक्त आपको देना पड़ेगा, हम भी आपके लिए वक्त दे रहे हैं, आप भी दीजिए, ठीक है। तो कभी भी छोटा मोटा प्रॉब्लम यहाँ पर होता रहता है या किसी भी चीज़ का हो यहाँ पर। तो सबसे पहले ऊपर साइड में आप यहाँ पर देख रहे हैं कि इसका जितना भी यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोलर है, या चाहे वॉल्यूम का बोलिए, बेस का बोलिए, ट्रेबल का बोलिए, सारा कुछ यहाँ पर जो है कि मतलब टूटा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। सबसे पहला तो ऊपर ही में आपको यहाँ पर दिख रहा है, इसका नोब वगैरह भी नहीं है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर। बैक साइड में यहाँ पर देखें, यहाँ पर टोटल यहाँ पर 6 वायर निकला हुआ है, ठीक है। तो ये दो, एक स्पीकर का है जो कि लेफ़्ट राइट का है, ये भी स्पीकर का है, और ये इसका पावर का है, ठीक है। तो अब चलिए यहाँ पर इस साइड में यहाँ पर देख लेते हैं, ये एक ऑन ऑफ का स्विच यहाँ पर दिया गया है। तो इसमें सबसे पहले हम पावर देते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर ये ऑन है लेकिन आउटपुट में इसका दिक्कत है, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम इसको पावर सप्लाई के यहाँ पर हम यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम इसको पहले इनपुट करा देते हैं, 12 वोल्ट इसको हम इनपुट करा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको 12 वोल्ट जो है कि इनपुट करा दिया है, और अभी यहाँ पर आप डिस्प्ले में देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है, और यहाँ पर ये भी आ चुका, लाइट भी जल चुका है। लेकिन यहाँ पर क्या दिक्कत है कि इसका आउटपुट में यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो उससे पहले सबसे पहले हमको करना क्या होगा, आउटपुट में अगर कुछ भी नहीं आ रहा है तो उसके लिए हमको क्या चेक करना पड़ेगा, ठीक है। इसको यहाँ पर पावर से हम इसको ऑफ करते हैं, और यहाँ पर टाइम ना लगे इसके लिए हमने यहाँ पर वक्त ना लगे, इसको बॉडी को हमने यहाँ पर खोल के रखा है। तो इसको पहले हम यहाँ से खोल लेते हैं। अब वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हर तरह का वीडियो आपको इस चैनल पे यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। जो भी आप यहाँ से सीखना चाहें सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। तो देखिए इसको हमने यहाँ पर खोल लिया है। एक यहाँ पर स्पीकर हम यहाँ पर रख लेते हैं जो कि ये सबवूफर है, जानते हैं आप। तो इसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं, एक कोई सा भी है, लेफ़्ट राइट दोनों चैनल है यहाँ पर, कोई में भी एक कनेक्ट कर देते हैं, क्योंकि ऑडियो जब भी आएगा तो दोनों में आएगा, एक तरफ भी आएगा तो वो भी देख लेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर 2 IC यूज किया जाता है। और एक चीज़ आपको बताना भूल गए दोस्तों, यहाँ पर जो है कि 4440 बोर्ड है, ठीक है। वैसे आप अगर इस बोर्ड को खोले हैं तो आपको देख करके ही समझ में आ गया होगा, और इस एम्पलीफायर को देख कर भी आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि यहाँ पर जितना भी ज़्यादातर यहाँ पर 4440 ही रहता है। बाकी यहाँ पर अलग हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर जो है कि 4440 ही यहाँ पर यूज किया जाता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इसका पावर हम यहाँ पर ऑन कर देते हैं और देखते हैं, ठीक है। उसका बाद हम इसका आगे का जो है कि हम काम करेंगे। तो अभी सबसे पहले इसका ब्लूटूथ कनेक्ट करना होगा, तो ब्लूटूथ हम यहाँ से कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो ब्लूटूथ है कनेक्ट हो गया है, लेकिन ऑडियो में कुछ भी आवाज़ यहाँ पर नहीं आया है। चलिए कोई एक म्यूजिक यहाँ से प्ले कर लेते हैं। कोई भी एक म्यूजिक देखिए, यहाँ पर देख सकते हैं आप डिस्प्ले में, यहाँ पर म्यूजिक प्ले है दोस्तों। लेकिन यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ऑडियो कुछ भी नहीं आ रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ भी मतलब हल्का सा भी यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रहा है, ठीक है, कोई भी ऑडियो। और यहाँ पर ये बेस का है और ये तो वॉल्यूम का है। तो अब सबसे यहाँ पर सिंपल तरीका यहाँ पर काम करने का क्या है, जो सबसे आसान तरीका है वो चीज़ यहाँ पर आपको बताएंगे। अगर इस तरीका का दिक्कत आता है तो सबसे पहले आपको क्या यहाँ पे काम करना है, आपको सबसे पहले तो यहाँ पर IC पे आपको हाथ देकर देखना है कहीं हीटिंग वगैरह है या नहीं है, ठीक है, दोनों साइड में। तो यहाँ पर तो कोई भी हीटिंग नहीं है, ठीक है। बाकी अगर डिस्प्ले ऑन ना हो तो आपको यहाँ पर देख लेना है 7805 को,
जब हमने खोला है तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा जानकारी दे रहे हैं, अगर डिस्प्ले इसका ऑन ना हो तो आपको 7805 यहाँ पर पहले ही फोकस करना है। जैसा कि हमने इसको बताया गाड़ी का है, तो यहाँ पर सही से आपको फुल यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर भी आपको देखने के लिए नहीं मिलता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक सिंगल डायोड यहाँ पर 3 एम्पीयर का दिया गया है और एक कैपेसिटर यहाँ पर दिया गया है। अगर यही इसमें अभी देखा जाए तो ब्रिज रेक्टिफायर में भी यहाँ पर कमी है। तो यहाँ पर जो है कि ये सिंगल इसलिए दिया गया है क्योंकि ये बैटरी से चलने वाला है, ठीक है। तो इस तरीक़ा से यहाँ पर है। तो चलिए जो भी हो, अब इसका हम देखते हैं कि यहाँ पर ऑडियो क्यों नहीं आ रहा। तो सबसे पहला आपको काम क्या करना है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो आपको हम दिखा देते हैं। ये स्पीकर का आउटपुट का वायर हो टच थोड़ा हो रहा है, इसके लिए हमने यहाँ पर हटा दिया है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2, ठीक है। उसके बाद बेस 1 बेस 2 है, ठीक है, ट्रेबल 1 ट्रेबल 2। तो यहाँ पर वॉल्यूम 1 और 2, ठीक है। वैसे कौन सा चैनल में हमने कनेक्ट किया है वो हमको भी नहीं पता है, 1 में कि 2 में कनेक्ट है। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट इसका आपस में शॉर्ट करेंगे, ठीक है। इसका आपस में आपको शॉर्ट करने से पहले ध्यान देना होगा, मेरे जिस साइड में है यहाँ पर अगर राइट साइड का बात करते हैं तो राइट साइड में जो है कि यहाँ पर कमता है वॉल्यूम, ठीक है। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड जो है इस साइड में आपको कनेक्ट करना है, इसको शॉर्ट करना है, ठीक है। एक बीच वाला और एक लेफ्ट साइड का। तो यहाँ पर हम इसको देखते हैं। तो अभी ऑडियो थोड़ा यहाँ बंद हो गया दोस्तों, फिर से हम यहाँ प्ले कर लेते हैं। तो अभी ऑडियो प्ले है, आप देख सकते हैं, देखिए ऑडियो यहाँ पर प्ले है। और अभी थोड़ा सा हम यहाँ पर टच करते हैं, देखिए स्पीकर में देखिए वहाँ पर तो इसका ऑडियो शायद आपको अच्छा से यहाँ पर सुनने के लिए नहीं मिलता होगा। आपको हम ऑडियो यहाँ पर क्लियर पूरा आपको सुना देते हैं, ठीक है। ये रहा हमारा माइक, और माइक को हम यहीं पे कनेक्ट कर देते हैं ताकि यहाँ पर आपको जो भी इसका ऑडियो आपको सुनने के लिए मिले। तो अभी आपने यहाँ पर इसका ऑडियो सुना होगा, ऑडियो यहाँ पर किस टाइप से है, बिल्कुल भी एकदम रफ ऑडियो है, जो कहा जाए तो एकदम बहुत ही मतलब घटिया टाइप से। तो अभी चलिए इसको हम सबसे पहले क्या करें, यहाँ पर काम करना है आपको, यहाँ पर छेड़छाड़ बोर्ड में कहीं पर भी नहीं करना है। सबसे पहला काम है कि आपको इसको चेंज कर लेना है, ठीक है। सारा कुछ यहाँ पर चेंज कर लेना है, उसका बाद ही आपको आगे का काम करना है। तो चलिए इसका पावर यहाँ पर हम बंद करते हैं और इसका पहला काम जो है हम वो काम यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है। स्पीकर यहाँ से डिस्कनेक्ट कर लेते हैं, चाहे रहने भी देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सबसे पहले क्या करना है, इसका जितना भी नॉब है यहाँ पर सारा कुछ हम चेंज कर लेना है आपको। तो यहाँ से चलिए हम कोई भी एक नॉब यहाँ से आपको ले लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर जितना भी है सारा हम यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर कितना है, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। तो आपको इसका बता दें, यहाँ पर नॉब जो है कि ज़्यादातर यहाँ पर 10K का यूज किया जाता है, सॉरी 100K का यहाँ पर यूज किया जाता है। तो ये 100K का ही है यहाँ पर मेरा, ठीक है। तो 100K हमने यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। तो 6 हमने यहाँ पर ले लिया है, और इसका जैसे कि ऊपर का है नहीं तो हमने यहाँ पर रख रखा है। और 100K का अगर आप लेते हैं तो ये देखिए इस टाइप से आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, इसका जो हॉल है, ठीक है, देखिए इस टाइप से। लेकिन इसको कनेक्ट करने के लिए एक छोटा सा अलग से आता है जो आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीक़े से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। नॉब लगाने का भी तरीका दोस्तों अलग है यहाँ पर, अगर आपको शायद बिल्कुल भी अगर न्यू है अगर आप, तो यहाँ पर नॉब लगाने का तरीका भी आपको बताएंगे किस तरीक़ा से यहाँ पर लगाया जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पर इसका नॉब का ये देखिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ये साइज में ये लंबा है। तो इसको जो है कि आपको इसी का साइज से रखना है, तो आपको यहाँ पर कट कर लेना पड़ेगा। तो उससे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको यहाँ पर नॉब को खोलना है, ठीक है। एक एक नॉब को भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, बिल्कुल भी आसान तरीका आपको बता रहे हैं। एक एक करके आपको यहाँ से खोल लेना है, एक एक करके यहाँ पर सोल्ड कर लेना है, ठीक है। तो ये देखिए हमने पहला नंबर का यहाँ पे खोल लिया है, इसके साथ में एक वॉशर भी है, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ और है दोस्तों, रुकिए यहाँ पर निकाल लेते हैं, उसके बाद आपको हम यहाँ पर दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ और भी है, तो इसको आपको जैसे कि तार यहाँ पर आपको देख लेना है कि कौन साइड से आप यहाँ पर खोल रहे हैं, ठीक है। वाइट ब्लू, अगर इस साइड से देखा जाए तो देखिए यहाँ पे ग्रीन ब्लू वाइट, ठीक है, इस साइड से। तो हम इसको हटा लेते हैं। यहाँ पर वायर आपको यहाँ पर याद रखना है कौन सा वायर क्या है, ठीक है। तो ये देखिए इसको निकाल लिया है। अब जैसा कि हमने आपको बताया था, इसमें एक चीज़ आपको बताने के लिए, तो इसमें क्या है वो चीज़ आपको हम बता देते हैं।
ये देखिए, आप अगर इस साइड से देखिएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसका कुछ भी नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को देख करके आप यहाँ पर घबराइएगा मत, इसके चलते यहाँ पर हम बता देते हैं आपको। और इसमें देखिए एक हल्का सा एक निकला हुआ है, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला। ठीक है, तो इसके कारण जो है कि ये बैठेगा नहीं। दूसरी बात यहाँ पर क्या है कि इसका साइज़ जो है कि ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो आपको जो है कि कट करना पड़ेगा, कम से कम तो इतना आपको यहाँ पर कट करना पड़ेगा एक अंदाज से। ठीक है, इतना आपको यहाँ पर कट करना है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि जितना भी ये वाला है सारा आपको यहाँ पर इस तरीके से तोड़ देना है। ये बिल्कुल भी आसानी से यहाँ पर टूट जाता है। ठीक है, तो आपको ये तोड़ देना है, ये देखिए। ठीक है, ये टूट चुका है, ये छोटा सा ये रहता है। ठीक है, तो इसी के लिए हम यहाँ पर बोलते हैं कि वीडियो यहाँ पर जो है कि फुल वॉच कीजिए, यहाँ पर छोटा मोटा आपको बीच बीच में मिलता ही रहेगा कुछ ना कुछ। तो इसको हमने यहाँ पर कर लिया, पहले सारे को तोड़ लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर कट कर लेंगे। ठीक है, तो जितना भी है यहाँ पर हम इसको हटा लेते हैं ताकि यहाँ पर फिट करने में यहाँ पर दिक्कत ना आए। जहाँ तक दोस्तों हम यहाँ पर कोशिश करते हैं कि यहाँ पर आपको कोई भी वीडियो बनाए तो आपको समझा के बनाए, ताकि यहाँ पर अच्छे से जो है कि आपको यहाँ पर समझ में आए। ऐसा नहीं कि आप फुल वीडियो देख लिए आपको समझ में कुछ भी नहीं आया। ठीक है, तो ऐसा नहीं, वीडियो अगर आप देख रहे हैं, अगर थंबनेल देख कर के आए हैं, तो यहाँ पर क्या है कि आप कुछ भी छोटा मोटा यहाँ पर जो भी है सीख करके जाएँ। ठीक है, तो चलिए जितना भी है यहाँ पर सारा हम यहाँ पर हटा लिया है, बस ये मेरा लास्ट है। अब आपको क्या करना है, ये जो इसका इसमें जिसमें आप नोब लगाते हैं इसको आपको कट कर लेना है। ठीक है, तो आप यहाँ पर अंदर अपने अंदाज से बॉडी के हिसाब से कट कर लीजिएगा। वैसे माना जाए तो देखिए इतना हम यहाँ से कट करते हैं, देखिए। ठीक है, इतना यहाँ से हम इसको कट कर ले रहे हैं। ठीक है, तो ये फाइबर का रहता है, ये बहुत ही आसानी से कट हो जाता है, ये देख सकते हैं। तो एक साइज से आपको सारा यहाँ पर कट कर लेना है, या आप साइज इस तरीक़ा से पकड़ के कट कर लें, या तो फिर आप अपने अंदाज से यहाँ पर कट कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हम सारा यहाँ पर जितना भी है कट कर लेते हैं। और यहाँ पर कट थोड़ा अच्छा से करें दोस्तों, क्योंकि इसके ऊपर अंदर में ज़्यादा यहाँ पर जोर ना पड़े, न तो हो सकता है कि मतलब ख़राब हो सकता है ज़्यादा अगर चाप इसके ऊपर दे दीजिएगा तो चलिए सारा हमने यहाँ पर कट कर लिया है। अब पारी आ चाहा इसका जोड़ने का, तो एक हम यहाँ पर जोड़ ले रहे हैं, जोड़ के यहाँ पर फिट कर लेते हैं। और उसका बाद जो है कि फटाफट से हम यहाँ पर काम कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा टाइम यहाँ पर नहीं लेंगे। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर वीडियो को जो है कि फास्ट हम करने वाले हैं, ज़्यादा टाइम यहाँ पर हम नहीं लेंगे। ठीक है, तो सारा यहाँ पर जो है कि हम जोड़ लेते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर जो है कि सारा हमने यहाँ पर चेंज कर लिया है। वीडियो को यहाँ पर थोड़ा सा हमने यहाँ पर फास्ट कर दिया था। ठीक है, सारा हमने चेंज कर लिया है। और ये रहा इसका रद्दी माल, ये। ठीक है, तो अभी चलिए जैसा कि हमने आपको बताया था इसका नोब लगाने का तरीका कुछ अलग होता है, तो तरीका क्या है वो आपको बताते हैं। सबसे पहले देखिए, ये चाहे जो साइड पे भी लगा हो, ये ऊपर नीचे दाएं बाएं किसी साइड से भी हो, उससे मतलब नहीं होता है। ठीक है, मतलब आपको होता है इससे। ठीक है, आपको करना क्या है, आपको सबको यहाँ पर फुल कर देना है, फुल या फिर कम कर देना है। ठीक है, आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा, फुल या कम, दो चीज़ कर लेना है। तो चलिए यहाँ से हम कम कर लेते हैं, जितना भी है सब यहाँ पर लास्ट कर लेते हैं, यानी कि लास्ट, कम का मतलब लास्ट। ठीक है, यानी कि पूरा ही लास्ट सबको हम कर लेते हैं। देखिए सब मेरा अभी लास्ट में है। ठीक है, सब लास्ट में है। अब आपको नोब यहाँ पर किस तरीक़े से लगाना है, जैसे कि नोब में आप यहाँ पर जानते हैं कि यहाँ पर ये इसका ऊपर का पॉइंट होता है और यहाँ से शुरू होता है। ठीक है, यहाँ से। तो अगर ये बात हम आपको इसलिए बता रहे हैं, जैसा कि मान लीजिए अगर लास्ट आप नहीं कीजिएगा तो बीच में कहीं से भी इसको लगा दीजिएगा, तो ये जो है कि कहीं भी जाकर रुक जाएगा, बीच में रुक जाए, या तो फिर फूल से भी पार हो जाएगा, यहाँ आकर रुक जाएगा जब इसको आप बढ़ाइएगा तो। ठीक है, इस तरीक़ा से। तो वैसे तो ये लगेगा नहीं, जैसा कि हमने आपको बताया। उससे पहले आपको इसको यहाँ पर लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर 100K के यहाँ पर जो पोटेंशियोमीटर होता है, यहाँ पर जो है कि ये देखिए गोल वाला होता है, तो ये थोड़ा सा ये लंबा वाला है, तो इसको आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो इसको हम यहाँ पर लगा लेते हैं। इसको भी लगाने से आपको यहाँ पर सोचना नहीं है कि किधर से लगाना है। ठीक है, क्योंकि इसका एक ही साइड होता है, वही एक ही साइड से लगेगा, ये दूसरा साइड से यहाँ पर लगवे नहीं करेगा ये।
ठीक है। तो एक साइड से हम यहाँ पे इसको लगा लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमने इसको कुछ इस तरीक़े से फिट कर लिया है। अब जैसा कि हमने आपको बताया था ये लास्ट पॉइंट है, तो अब आपको डालना है इस तरीक़े से, ठीक है। ये नॉब आप देख रहे हैं पूरा लास्ट यहाँ लो, ठीक है, लो हाई जहाँ पे लिखा हुआ है पूरा फुल लो पे यहाँ पे आपको डालना है कुछ इस तरीक़े से। अभी देखिए लो पे है, अभी इसको जब पूरा हाई करेंगे फुल, तो ये देखिए हाई पे आकर के लास्ट हो रहा है, ठीक है। अगर ये नॉब को हम उस तरीक़े से नहीं लगाते हैं तो ये उल्टा पुल्टा होगा, ठीक है। देखिए इस तरीक़े से। तो ये थोड़ा सा लूज है, इसको हम टाइट कर लेंगे बाद में। तो सबसे पहले हमको करना क्या है, अभी इसको हमको पहले टेस्टिंग करना है, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर से कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।